दोस्तों सर्दियाँ आते ही हमारे गले में इस तरह की प्रॉब्लम होती है और कई बार हमें ना सूखी खांसी भी आती है, जो कि सर्दी में बहुत कॉमन सी बात है। तो आज मैं आपको इसी चीज़ से निपटने के ना 3 आसान से टिप्स बताऊंगी, ठीक है। पहला टिप तो ये है कि आप आधा ग्लास गुनगुने पानी में ना 2 चम्मच शहद के मिलाएं, अब इसे आप रोज पिएं। इसके अलावा आप अदरक की एक गांठ लें, उसे आप अच्छे से कूट लें, ठीक है, मतलब दरदरा कूटना है। इसमें आप चुटकी भर नमक मिलाएं, इसे मिला के आप अपनी यहाँ पे दाढ़ के नीचे रख लें। ऐसा आप दिन में 2 से 3 बार करें, आपको राहत मिलेगी। इसके अलावा आप पीपल को कूट लें या फिर उसे पीस भी सकते हैं, उसमें आप 2 चम्मच शहद मिलाएं और उसे आप खा लें। ऐसा करने से ना आपको बहुत ज़्यादा राहत मिलेगी और आपकी जो ये सूखी खांसी है या फिर गले की जो खराश है वो जल्द से जल्द ठीक हो जाएगा। फिर मिलेंगे नए टिप्स के साथ। टिल देन टेक केयर एंड थैंक यू सो मच।